दुनिया की 5 पिटबुल ब्रीड्स जो अपने यूनिक साइज के लिए जानी जाती हैं। नंबर 5 पर है माइक्रो बुली, एक पॉकेट साइज मॉन्स्टर जिसे बेहद ही फ्रेंडली माना जाता है। नंबर 4 पर है स्टैंडर्ड बुली, एक एथलेटिक बीस्ट जो अपने लीन मसल और फास्ट बॉडी के लिए जाना जाता है। नंबर 3 पर है क्लासिक बुली, जिसे पिटबुल फैमिली का सबसे एग्रेसिव और निडर डॉग माना जाता है। नंबर 2 से पहले जिसे पिटबुल फैमिली पसंद है वो लाइक और सब्सक्राइब करो। नंबर 1 पर है एक्सेल बुली, एक रियल मॉन्स्टर जो अपने जायंट शरीर के साथ एक शेर को गिराने की ताकत रखता है। आपको कौन सा बुली